प्रश्न क्रमांक एक मानसशास्त्र शास्त्र म्हणून कोणत्या शतकात मान्यता पावले पर्याय ए सोळाव्या शतक बी सतराव्या शतक सी अठरावे शतक डी एकोणीसाव्या शतक उत्तर डी एकोणीसाव्या शतक दोन फंक्शनलिझम या मानसशास्त्र शाखेचे प्रमुख प्रवर्तक कोण पर्याय ए विलियम जेम्स बी फ्रॉइड सी वाटसन, डी जंग उत्तर ए विलियम जेम्स तीन एनिटिकल साइकोलॉजी को संबंधित है पर्याय ए जंग बी फ्रॉइड सी स्किनर डी पियाजे उत्तर ए जंग चार लॉ ऑफ इफेक्ट को मानले पर्याय ए पावलाव B, C, D, बी थॉन्डाइक सी वाटसन डी स्किनर बी थॉन्डाइक पास रेनफोर्समेंट ही संकल्पना कोणाशी संबंधित है पर्याय ए स्किनर बी पावलाव सी पीआर ए स्किनर प्रश्न सहा मानसशास्त्र हे स्वतंत्र शास्त्र म्हणून कोणत्या वर्षी मान्य झाले पर्याय ए अठराशे पंच्याहत्तर बी अठराशे एकोणऐंशी सी अठराशे पंच्याऐंशी डी अठराशे नव्वद उत्तर बी अठराशे एकोणऐंशी सात जेस्टाल या शब्दाचा अर्थ काय पर्याय ए रूप किंवा संपूर्णता बी मन सी वर्तन डी चेतना उत्तर ए रूप किंवा संपूर्णता आठ लर्निंग बाय इनसाइट हा सिद्धांत को मानला पर थोनलाइ बी कोहलर सी स्किनर डी पैलाव उत्तर बी कोहलर नौ कॉलेक्टिव अनकॉन्शियस ही संकल्पना को मानली पर्याय पर ए बीजंग, बी डी एडलर उत्तर बी जंग दिटी कॉम्प्लेक्स ही संकल्पना को मानली पर्याय ए एडलर बी फ्रॉइड सी जंग डी पियाजे उत्तर ए एडलर अकरा बालमानसशास्त्राचा जनक कोण मानला जातो पर्याय ए पी बी फ्रॉइड सी वॉटसन डी गेसन तर मित्रांनो या प्रश्नाचे उत्तर तुम्ही द्यायचे आहे कमेंटमध्ये पुढचा प्रश्न लॉ ऑफ रिडिनेस कोणत्या मानसशास्त्रज्ञाने मानले पर्याय ए थॉर्नडाइक बी स्किनर सी वॉटसन डी पावलाव उत्तर ए थॉर्नडाइक प्रश्न तेरा मानसशास्त्र प्रयोगशाला उगना पेला शास्त्रज्ञ को विलियम जेम्स बी उड सी पियाजे डी जंग उत्तर बी ऊंट प्रश्न चौदह मेंटल एज ही संकल्पना कोणी मांडली पर्याय ए बिनेट बी पी आजे सी गार्डनर डी फॉल्ट उत्तर ए बिनेट पंद्रह जी फैक्टर सिद्धांत को संबंधित है पर ए स्पीयरमन बिनेट सी गार्डनर डी थॉर्नडाइक उत्तर ए स्पीयरमन सोला ट्रायल एंड सक्सेस हा शब्दरलाय बी बिस्किनर सी पियाजे दी डी थॉर्नडाइट उत्तर डी थोडाइक सत्रह बिहेवियर इज अ फंक्शन ऑफ एनवायरमेंट असे एनवेंट अर्याय एस्किनल बी वॉट्सन सी पैलाव डी पी उत्तर बी वॉटसन अठार ड्रीम्स आर विश फुलफिलमेंट्स असे कोण म्हटले पर ए फ्रॉइड बी जंग सी एडलर डी पियाज़े उत्तर ए फ्रॉइड एक पॉजिटिव एंड नेगेटिव रि ही हि संकल्पना को संबंधित है पर स्किनर बी पैलॉ सी वॉटसन, डी थॉर्नडाइक उत्तर ए स्कीनर वीस एगोसेंट्रिक स्पीच हि संकल्पना को संबंधित है पर एजे बी सी फ्रॉइड डी जंग उत्तर ए पी एजे एकोन ऑफ प्रॉक्सिमल डेवलपमेंट को मानसशास्त्रज्ञा ने माडले पर्याय ए पीआ बी वायगोत्सकी सी एरिक्सन डी गार्डनर उत्तर बी वायगोत्स्की बावीस नेमोनिक डिव्हायसेस कोणाशी संबंधित आहेत पर्याय ए स्मरणशक्ती सुधारणा बी व्यक्तिमत्व सी वर्तन डिशिक्षण उत्तर ए स्मरणशक्ती सुधारणा तेवीस एस क्यू थ्री आर मेथड मुख्यतः कशासाठी वापरली जाते ए व्यक्तिमत्व चाचणी बी वाचन समज सी स्मरणशक्ती डी वर्तन नियंत्रण उत्तर बी वाचन समज प्रश्न चोवीस प्रोजेक्टिव टेस्ट मध्य को चार मोड़ो पर रॉसचैच इंक बोल्ट टेस्ट बी आईक्यू टेस्ट सी एप्टिट्यूड टेस्ट डी एचिवेंट टेस्ट उत्तर ए रॉसचैच इंक ब्लॉट टेस्ट पंचवीस फादर ऑफ एज्युकेशनल सायकोलॉजी कोण मानले जातात पर्याय ए थॉनडाईट बी पियाजे, सी फ्रॉइड डी वॉटसन उत्तर ए थॉनडाइट तर मित्रांनो या पंचवीस पैकी तुमचा स्कोर किती आला हे कमेंटमध्ये नक्की कळवा